हमारा ड्राइवर सर फिसला है। ये सर फिर साला गाड़ी को घुमाता है इसमें कीचड़ में, फिर गाड़ी को फंसा के फिर बाइक से बातें सुनता है मना। लेकिन ये बाइक से जब बातें सुनता है तब इसको मज़ा आता है। अब इसको मज़ा नहीं आता जब तक इसने गाड़ी नहीं फंसाया। अब ये देख पानी में कबड्डी कबड्डी खेल रहा है ट्रैक्टर के साथ। ये खुद मरेगा हमें मरवाएगा मना। ये हमारा पायलट है और वो पानी का मालिक है, उसका दरियाए नील का वो मना कर रहा है। ये हमारा शैतान पायलट है। ख्याल तारक बुढ़ाड़े